तुमने कभी सोचा जब तुम अपनी उंगलियों को मोड़ते या खींचते हो तो क्रैक की आवाज क्यों आती है और क्या ऐसा करने से हड्डियां कमजोर होती हैं? तो देखो, एक साइंटिस्ट डॉक्टर डोनाल्ड उंगेर ने 60 सालों तक सिर्फ एक हाथ की उंगलियां चटकाई और दूसरे हाथ को नॉर्मल रखा और उसके बाद जो हुआ कुछ भी नहीं हुआ, क्योंकि दोनों हाथों की उंगलियां सही सलामत थी। लेकिन सवाल यह है, उंगलियों में से क्रैक की आवाज क्यों आती है? देखो, हमारी उंगलियों के जोड़ों में एक फ्लूइड भरा होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। ये फ्लूइड हमारे जोड़ों को स्मूथ करता है ताकि हड्डियां आसानी से मूव कर सके। जब तुम अपनी उंगली मोड़ते हो तो ये फ्लूइड खिंचने लगता है और इसके अंदर छोटे छोटे गैस बबल्स बनते हैं। जब ये बबल्स फूटते हैं तभी वो क्रैक की आवाज आती है। मतलब तुम्हारी उंगलियां नहीं टूट रही हैं बल्कि जॉइंट के अंदर पटाखे फूट रहे हैं और मुझे लग रहा था कि अंदर अंदर हड्डियां टूट रही हैं।